हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संतोष हांडे आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं होम्योपैथी की एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में और इसका नाम है इपिकॉक। इपिकॉक बेसिकली नौशिया, वोमिटिंग, पेट से संबंधित रोग और रेस्पिरेटरी ऑर्गन से रिलेटेड रोगों में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो चलिए देखते हैं कि इसमें कौन कौन से ऐसे लक्षण होते हैं और ये कौन कौन सी बीमारियों में बेसिकली काम आती है जिसकी वजह से ये इतना ज़्यादा पॉपुलर है। यदि आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक ज़रूर से देखिए, क्योंकि मैं इसमें आपसे बहुत इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रही हूँ। इपिकॉक जो है वो न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व के ऊपर एक्ट करती है, यानी ऐसी नर्व जो कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स को और जीआईटी को सप्लाई करती है। तो इसीलिए इसमें इससे रिलेटेड जो सिम्टम्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं। जैसे कि एक सिम्टम इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट है और वो है कांस्टेंट नॉशिया एंड वोमिटिंग, यानी कि लगातार वमन की इच्छा होना और वोमिटिंग होना। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट सिम्टम है जो इससे रिलेटेड सारे रोगों में एसेंशियली प्रेजेंट रहता है। तो कोई भी ऐसी बीमारी जिसमें अगर ये जो लक्षण हैं कांस्टेंट नॉशिया एंड वोमिटिंग, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और हर डिजीज़ जो इसके जिसके लिए इपिकॉक इंडिकेटेड है तो उसमें ये सिम्टम्स एसेंशियली प्रेजेंट रहता है। अब ये जो सिम्टम है ये किन किन कंडीशंस में हो सकता है, ये तो या तो जीआईटी से रिलेटेड कंप्लेंट्स होंगे, यानी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, यानी कि हमारा जो पाचन तंत्र है उससे संबंधित यदि कोई रोग हो तो उसके में अगर ये सिम्टम के रूप में आता है तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि अगर कोई फूड पॉइजनिंग हो गई है और उसके बाद पेशेंट को लगातार वमन की इच्छा हो रही है और वोमिटिंग होती है तो इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें एक और गौर करने वाली चीज़ है कि पेशेंट की माउथ की कंडीशन, यानी मुंह की अवस्था, यानी कि पेशेंट की जो जीभ होती है वो ज़्यादातर क्लीन होती है, साफ़ होती है या थोड़ी बहुत कोटेड होती है, उसमें से प्रोफ्यूज सलाइवेशन यानी लार बहुत ज़्यादा आती है, यानी कि टंग जो होती है वो मॉइस्ट रहती है और साथ ही साथ में इसके पेशेंट को प्यास बिल्कुल भी नहीं लगती। तो ये सारे के सारे सिम्टम्स जब नौशिया वोमिटिंग के साथ एसोसिएटेड हो, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल से संबंधित रोग हो तो उनमें बिल्कुल इसका सेवन किया जा सकता है। जैसे कि पहली कंडीशन मैंने आपको बताई फूड पॉइजनिंग, इस तरह से। दूसरा जो है ओवर ईटिंग की कंडीशन, ओवर ईटिंग और या इम्प्रॉपर फूड खा लेने से। सपोज़ करिए कि अगर किसी ने बहुत ज़्यादा मात्रा में पेस्ट्री खा लिया है, आइसक्रीम खा लिया है, केक्स इत्यादि का सेवन कर लिया है, या जिस कैंडी वगैरह ज़्यादा जो बच्चे खा लेते हैं तो उनमें देखा गया है कि उनको जीआईटी से संबंधित रोग और साथ में नौशिया या वोमिटिंग इसकी वजह से होती है, तो उसमें एपिकॉक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। अब तीसरी कंडीशन हम देख लेते हैं और वो है प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी के समय होने वाले नौशिया और वोमिटिंग में, जहाँ पर नौशिया यानी वमन की इच्छा, उल्टी की इच्छा या उल्टी जी मचलाना जैसे कंप्लेंट लगातार मौजूद रहते हैं और वोमिटिंग के बाद भी फ़ायदा नहीं करते, उस कंडीशन में प्रेगनेंसी की स्टेज में भी एपिकॉक का सेवन फ़ायदा पहुंचाता है। इसके साथ साथ में कई बार ऐसा देखा गया है कि जो क्रॉनिक अल्कोहलिज्म से पीड़ित व्यक्ति होते हैं, यानी कि जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल का सेवन करते हैं और उनमें ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इरिटेशन की वजह से लगातार नौजिया, जी मचलाना और वोमिटिंग जैसी कंप्लेंट्स आती हैं, तो जब क्रॉनिक अल्कोहलिज्म के केस में इस तरह के लक्षण प्रोड्यूस हो रहे हैं तो वहाँ पर एपिकॉक का सेवन
ज़रूर से करना चाहिए, ये बहुत अच्छा काम करता है। तो ये थे हमारे कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट पर ये किस प्रकार से एक्ट करती है, कैसे नॉजिया एंड वोमिटिंग सिम्टम प्रोड्यूस करती है, और उसके साथ ज़रूरी है कि थर्स्टलेसनेस हो, यानी प्यास नहीं लगती पेशेंट को, और माउथ में सलाइवेशन ज़्यादा होता है, क्लीन टंग होती हैं। तो इन सिम्टम्स के आधार पर आप एपिकॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी कंडीशन ये कटार प्रोड्यूस करती है। कटार यानी कि जो सेल्स होते हैं वो अपना सिक्रेशन ज़्यादा बढ़ा देते हैं, और इसकी वजह से जो भी डिस्चार्जेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो स्टमक में भी ये कटार प्रोड्यूस करती है, एक्सेसिव म्यूकस प्रोड्यूस करती है, और लाइनिंग का इरिटेशन प्रोड्यूस करती है, जिसकी वजह से नॉजिया एंड वोमिटिंग होता है। फिर इंटेस्टाइनल कटार भी ये प्रोड्यूस करती है। तो इंटेस्टाइन में जो कटारल स्टेज होती है, इसकी वजह से कंप्लेंट्स जो आती हैं उनमें पहली है डायरिया। तो डायरिया यानी कि लूज़ मोशन, पेशेंट को जो लूज़ मोशन होते हैं वो इम्प्रॉपर फूड खाने की वजह से होते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि हैवी फूड ले लिया, पेस्ट्रीज खा लिया है, केक्स खा लिया है, और ज़्यादा अमाउंट में खा लिया है, तो वहाँ पर डायरिया होता है। और डायरिया का स्पेसिफिक फीचर ये है कि ऐसा लगता है जैसे फर्मेंटेशन हुआ है उसमें, और झाग से भरपूर स्टूल पास करता है। ये जो स्टूल होता है एक ग्रासी ग्रीन कलर का, यानी जैसे कि घास का रंग होता है उस कलर का भी स्टूल हो सकता है। ये अपीयरेंस वाइज दिखता है। इसमें स्लिमीनेस यानी कि चिकनापन और म्यूकस का डिस्चार्ज भी होता है, और कई बार इसको डिसेंट्री वाली कंडीशन में भी दिया जाता है, यानी कि जहाँ पर स्टूल में म्यूकस बहुत ज़्यादा होता है, और साथ में पेट में या इंटेस्टाइनल रीजन में बहुत ज़्यादा ऐंठन महसूस होती है। ऐसा लगता है कि किसी ने उसको स्क्वीज़ कर रहा है, क्लच कर रहा है, ग्रिपिंग टाइप ऑफ पेन रहता है, और ऐसा लगता है कि जो फिंगर्स होती हैं वो बहुत प्रेशर से पेन प्रोड्यूस कर रही हैं। तो ये एपिकॉक के लक्षण हैं डिसेंट्री जैसी कंडीशन में, जिसमें म्यूकस निकलता है और कई बार ब्लडी डिस्चार्ज भी होता है। तो इंटेस्टाइनल कटार की कंडीशन में भी एपिकॉक का इस्तेमाल किया जाता है, और ये बहुत ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट देती है। इवन ये जो चिल्ड्रन होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, और समर सीज़न में होने वाले डायरिया के लिए, उनके लिए, बच्चों के लिए ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। ऑटम सीज़न में जब डेज हॉट हैं, गर्म हैं, और रातें ठंडी होती हैं, उस सीज़न में भी एपिकॉक के जैसी अगर कंप्लेंट्स, लक्षणों वाली कंप्लेंट्स प्रोड्यूस होती है, स्पेशली डिसेंट्री में, तो वहाँ पर एपिकॉक दिया जाता है। फिर मैंने जैसे आपको बताया ये न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व पर एक्ट करती है, तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स पर भी इसका बहुत अच्छा इफेक्ट देखा गया है। और बेसिकली ये अगेन कटार कंडीशन तो प्रोड्यूस करती है। कटारल स्टेट में जो इनिशियल इरिटेशन होता है उसमें एपिकॉक का रोल बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। कई बार बहुत ज़्यादा स्नीजिंग यानी छींकें आना, और साथ ही में अस्थमैटिक टाइप ऑफ कफ प्रोड्यूस होता है, ड्राई कफ प्रोड्यूस होता है, और कॉन्स्ट्रिक्शन यानी जकड़न जैसी महसूस होती है छाती में। तो ये इसका एक और ग्रुप ऑफ सिम्टम है जो लंग्स पर इसके एक्शन की वजह से होता है। फिर दूसरा जो है ये वीजिंग साउंड, साए साए की आवाज़, कई बार रैटलिंग म्यूकस भी प्रोड्यूस करती है, और ये जो है कैटारल स्टेज के लिए दिया जाता है। तो जब अस्थमैटिक या ब्रोंकाइटिस या क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के केसेस में जब बहुत ज़्यादा खड़खड़ाहट की आवाज़ आ रही है, और उस समय जब कफ निकालने की कोशिश करते हैं तो बहुत थोड़ा कफ निकलता है, तो इस कंडीशन में एपिकॉक का सेवन किया जाता है। यहाँ पर इसको कंपेयर किया जाता है एंटिमटार्ट से। एंटिमटार्ट भी न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व पर एक्ट करने वाली मेडिसिन है, जो कि
इपिकॉक की तरह ही कार्य करती है, उसमें भी रटलिंग ऑफ म्यूकस होता है और डिफ़िकल्ट एक्सपेक्टोरेशन, यानी कि काफ़ी ज़्यादा खांसने के बाद थोड़ा से अमाउंट में एक्सपेक्टोरेशन निकलता है। लेकिन ये जो कंडीशन होती है इपिकॉक में, कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट जो है खांसते खांसते अल्टीमेटली वोमिटिंग कर देता है, या और उस वोमिटिंग में से एक्सपेक्टोरेशन के रूप में ग्लैरी या चमकीला सा म्यूकस का डिस्चार्ज होता है। तो ये जो है इसके कफ वाली कंडीशन में बहुत ही इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है और रेस्पिरेटरी ऑर्गन पर कफ के केसेस में बहुत अच्छा काम करती है। हुपिंग कफ के केसेस में छोटे बच्चों में ये बहुत राहत देने वाली मेडिसिन है। जब बच्चा खांसते खांसते उसको चेहरा नीला पड़ जाता है, ब्रेथ के लिए फाइट कर रहा है, डिसिया जैसी कंडीशन होती है, और वहाँ पर इपिकॉक दी जा सकती है। फिर इसके साथ साथ में ये अगेन जो है इंटेस्टाइनल रीजन पर तो एक्ट करती है। एक और इसका बहुत ही महत्वपूर्ण फीचर है और वो है हेमरेजिक डायथेसिस, यानी कि इसमें मेडिसिन में आपको ब्लीडिंग टेंडेंसी मिलेगी। बॉडी के जो डिफरेंट नेचुरल ऑरिफिसेस होते हैं, जैसे नाक से, मुंह से, पर रेक्टम, स्टूल के फॉर्म में, इन सब में से ब्लडी डिस्चार्ज निकलते हैं। और ये जो ब्लड का कलर होता है वो ब्राइट रेड प्रोफ्यूज होता है, जैसे कि आप फॉस्फोरस में भी देखते हैं। तो कई बच्चों को या बड़ों को नाक में से ब्लीडिंग होती है, ब्राइट रेड प्रोफ्यूज हो रही है, और उसके साथ साथ में नौजिया भी है, वोमिटिंग भी है, क्लीन टंग है, थर्स्टलेसनेस है। तो ये सारी कंडीशन में इपिकॉक का सेवन बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। कई बार ऐसा देखा गया है कि जब कोई मलेरिया के लिए क्विनाइन का बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेता है, तो उस कंडीशन में के आने के बाद भी अगर फीवर इंटरमिटेंट फॉर्म में आ रहा है, एक निर्धारित अंतराल के बाद में आ रहा है, तो उस कंडीशन में भी इपिकॉक का सेवन लाभदायक है। एब्यूज़ ऑफ क्विनाइन को कवर करती है मेडिसिन, और इसके जो फीवर है उसमें चिल थोड़ी देर के लिए रहती है, स्लाइट चिल रहती है, फीवर इंटेंस रहता है, और साथ ही साथ में इंटरमिटेंट होता है। और वहाँ पर आप इपिकॉक का देंगे तो निश्चित तौर पर सिम्टम्स के अगर समान होंगे तो ये मेडिसिन ज़रूर से फ़ायदा करेगी। तो ये देखा आपने कि इपिकॉक कितनी यूज़फुल मेडिसिन है रेस्पिरेटरी ट्रबल्स के लिए, जीआईटी ट्रबल्स के लिए, और वूपिंग कफ या फिर फीवर के लिए। डिसेंट्री, डायरिया भी इसके बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जिनके लिए मेडिसिन दी जाती है। तो ये थी जानकारी इपिकॉक के बारे में। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और आपके लिए यूज़फुल साबित होगी। यदि आपको लगा है कि ये यूज़फुल है तो आप इसे शेयर करिए, लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर से प्रेस करिए, और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर से बताइए कि ये जानकारी आपको कैसी लगी। स्टे हेल्दी विथ होम्योपैथी। थैंक यू।